सो गाइस आप में से बहुत सारे लोग अभी यहाँ पे जो कि गेमिंग पीसी बिल्ड करने की सोच रहे होंगे। अगर बहुत सारे लोगों का यहाँ पे जो कि 50,000 रुपीज़ का जो कि बजट होगा एक गेमिंग पीसी के लिए, तो यार वो लोग जो कि इस वाले वीडियो को एंड तक देखते रहना, बिकॉज यार इस वाले वीडियो में मैं आपको जो कि बेस्ट कंपनी सजेस्ट करूँगा इस अंडर बजट ऑफ 50,000 रुपीज़, जिसपे कि आप जो कि आराम से गेमिंग एंड क्रिएटिंग कर सकते हैं। एंड इवन यहाँ पे आप जो कि लाइव स्ट्रीम भी इस वाले पीसी पे कर सकते हैं। अगर बहुत ही तगड़ी लेवल की अगर आप जो कि पीसी आपको परफॉर्मेंस निकाल के देगा गाइस, तो यार वीडियो को आप जो कि एंड तक देखते रहिए। अगर चैनल पर नहीं चैनल जो कि सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो आपको पसंद वीडियो को लाइक करना मत जाना। सो हे गाइस, जैसे कि यू वाचिंग टेक एडमायर विदाउट वेस्टिंग मोर टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड। सो इस वाले पीसी पे आप जो कि सारे मॉडर्न ट्रिपल ए टाइटल वाले गेम्स को आराम से यहाँ पे जो कि प्ले कर पाएंगे। अगर इस वाला पीसी जो कि फ्यूचर प्रूफ भी होने वाला है, तो यार बहुत ही कमाल का जो कि पीसी होने वाला है। तो ये बात करते हैं कंपोनेंट्स के बारे में, शुरुआत करते हैं प्रोसेसर से। हमने जो कि इस वाले पीसी में AMD की तरफ से Ryzen 5 5600X जो कि प्रोसेसर का यूज किया है गाइस। नॉर्मल प्रोसेसर आपको जो कि 6 कोर्स एंड 12 थ्रेड्स के साथ देखने को मिल जाता है। 3.7 गीगाहर्ट्ज की यहाँ पे उसके बेस लॉक फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है। 4.6 गीगाहर्ट्ज की यहाँ पे उसके बूस्ट लॉक फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है। 35 MB की यहाँ पे उसके कैश मेमोरी देखने को मिलती है। AM4 सॉकेट पे बेस्ड यहाँ पे उसके प्रोसेसर देखने को मिलता है। 3200 मेगाहर्ट्ज की DDR4 OLED ड्यूल चैनल रैम को जो कि प्रोसेसर सपोर्ट करता है गाइस। अगर यहाँ पे आपको जो कि 65 वॉट की इस प्रोसेसर में TDP देखने को मिल जाती है। बहुत ही बढ़िया यहाँ पे उसके प्रोसेसर देखने को मिलता है गाइस। अंदर बहुत ज़्यादा यहाँ पे पावरफुल लेवल के प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। इस वाले प्रोसेसर पे आप जो कि आराम से मॉडर्न गेमिंग एंड गाइस यहाँ पे जो कि वीडियो एडिटिंग, प्रोडक्टिविटी एंड गाइस लाइव स्ट्रीमिंग वगैरह सारे ही टास्क आप जो कि आराम से इस प्रोसेसर पे जो कि परफॉर्म कर सकते हैं। एंड गाइस बहुत ही बढ़िया यहाँ पे पावरफुल लेवल आपको जो प्रोसेसर देखने को मिलता है। प्राइस के रूम आपको जो कि प्रोसेसर 24,990 रुपीज़ में अवेलेबल देखने को मिल जाएगा। इसकी लिंक हो जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। आप जो कि प्रोसेसर को परचेज कर सकते हैं। मदरबोर्ड के बारे में गाइस आप जो कि MSI की तरफ से B450 M Pro VDH Max जो कि मदरबोर्ड का यहाँ पे जो कि यूज कर सकते हैं। नॉइज वाला मदरबोर्ड जो कि AMD के फर्स्ट, सेकंड, थर्ड एंड गाइस 5th जनरेशन के सारे ऑलमोस्ट जो कि प्रोसेसर को सपोर्ट करता है। 4 यहाँ पे आप जो कि DDR4 OLED रैम स्लॉट्स देखने को मिलते हैं जो कि अप टू 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम को सपोर्ट करते हैं। यहाँ पे उसके डेडिकेटेड M.2 SSD का भी स्लॉट देखिए इस वाले मदरबोर्ड में अवेलेबल देखने को मिल जाता है, जो कि यार बहुत ही बढ़िया बात है। अगर इस वाले मदरबोर्ड में आपको लगभग सारे पोर्ट्स भी अवेलेबल देखने को मिल जाते हैं, तो यार यहाँ पे उसकी कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं होगी। एंड गाइस वाला मदरबोर्ड जो कि हमारे इस वाले प्रोसेसर को आउट ऑफ द बॉक्स यहाँ पे सपोर्ट भी करता है, तो यार जो कि यार बहुत ही बढ़िया बात है। अंदाज इस वाले मदरबोर्ड के प्राइस के रूम आपको 650 रुपीज़ में आपको इसकी मदरबोर्ड अवेलेबल देखने को मिल जाएगा। इसकी भी लिंक हो जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। आप जाएंगे इस वाले मदरबोर्ड को परचेज कर सकते हैं। रैम के बारे में आपको आप जो कि इस वाले पीसी में 8 की तरफ से XPG GAMX D30 जो कि DDR4 वाली 3200 मेगाहर्ट्ज की वाली 8 GB की यहाँ पे सिंगल रैम मॉडल का यूज़ कर सकते हैं। नॉइज 8 GB की हम जो कि सिंगल रैम मॉडल का इसलिए यूज़ कर रहे हैं बिकॉज यार यहाँ पे हमारा जो कि बजट बहुत ज़्यादा टाइट है। अगर आप जो कि 16 GB यहाँ पे रैम को अफोर्ड कर सकते हो यार, यहाँ पे आप जो कि डुअल चैनल बना के बहुत ही बढ़िया यहाँ पे जो कि 16 GB के रैम के साथ आप जो कि परफॉर्मेंस निकाल सकते हैं। बाकी यार बजट को ध्यान रखते हुए मैंने यहाँ पे आपको जो कि सिर्फ और सिर्फ 8 GB की रैम यहाँ पे जो कि सजेस्ट कर रहा हूँ। हालांकि 8 GB की रैम से आप जो कि सारे गेम्स आएंगे, सारे टास्क यहाँ पे आप जो कि आराम से परफॉर्म कर पाएंगे। प्राइस के रूम आपको जो कि रैम 2,925 रुपीज़ में अवेलेबल देखने को मिल जाएगी। इसकी भी लिंक होगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। आप जो कि रैम को परचेज कर सकते हैं। स्टोरेज के बारे में आप जो कि SSD में ADATA की तरफ से XPG GAMX S5 जो कि M.2 256 GB की यहाँ पे SSD का यूज कर सकते हैं। नॉइज SSD आपको जो कि 2100 Mbps की रीड स्पीड प्रोवाइड कर देती है गाइस। अगर 1500 Mbps की यहाँ पे उसकी राइट स्पीड वाली आपको जो कि SSD प्रोवाइड कर देती है। अगर बहुत ही बढ़िया यहाँ पे उसकी SSD देखने को मिल जाती है, रीड एंड राइट स्पीड प्रोवाइड कर देती है। अगर बहुत ही बढ़िया यहाँ पे उसकी परफॉर्मेंस भी वाली SSD जो कि यहाँ पे निकाल के देगी। प्राइस के रूम आपको जो कि SSD 3,500 रुपीज़ में जो कि अवेलेबल देखने को मिल जाएगी। इसकी भी लिंक हो जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। आप जाएंगे इसलिए SSD को परचेज कर सकते हैं। नॉइज हार्ड डिस्क में आप जो कि वेस्टर्न डिस्ट्रिक्ट की तरफ से 1 GB का ब्लू हार्ड डिस्क यहाँ पे यूज कर सकते हैं, जो कि 7400 RPM पे यहाँ पे देखने को मिलता है। बहुत ही बढ़िया यहाँ पे उसकी हार्ड डिस्क देखने को मिल जाता है। आपका यहाँ पे जो कि स्टोरेज का भी मसला नहीं रहेगा। यहाँ पे आपको जो हार्ड डिस्क के यूज करने से सफिशिएंट स्टोरेज भी आपकी जो सिस्टम में देखने को मिलेगी। तो यार ओवरऑल यहाँ पे आपको कोई भी यहाँ पे दिक्कत वाली बात नहीं होगी स्टोरेज के मामले में। तो प्राइस के रूम आपको जो कि हार्ड डिस्क 3,500 रुपीज़ में अवेलेबल देखने को मिल जाएगी।
इसकी भी लिंक हो चुकी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस, आप जाके हार्ड डिस्क को भी परचेज कर सकते हैं। नाउ इस बात करते हैं ग्राफिक कार्ड के बारे में। तो यार आप जो कि कलरफुल की तरफ से GD 1030 यहाँ पे जो कि ग्राफिक कार्ड का यूज कर सकते हैं। तो इस वाले ग्राफिक कार्ड में आपको जो कि 2GB की VRAM एंड GDDR5 वाला यहाँ पे जो कि ग्राफिक कार्ड देखने को मिलता है। 384 यहाँ पे जो कि कोडा कोर इस वाले ग्राफिक कार्ड में देखने को मिलते हैं। 1228 मेगाहर्ट्ज की यहाँ पे जो कि कोर क्लॉक फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है। 600 मेगाहर्ट्ज की यहाँ पे जो कि है मेमोरी क्लॉक फ्रीक्वेंसी इस वाले ग्राफिक कार्ड में देखने को मिलती है। 64 बिट मेमोरी इंटरफेस पे यहाँ पे उसके ग्राफिक कार्ड देखने को मिलता है। अंगज ओवरऑल बहुत ही बढ़िया यहाँ पे उसके ग्राफिक कार्ड देखने को मिलता है। अंगज ओवरऑल यहाँ पे उसके बहुत ही बढ़िया वाला उसके ग्राफिक कार्ड देखने को मिलता है। आप जो कि मॉडर्न ट्रिपल टाइटल गेम्स को 1080p लो सेटिंग्स पे यहाँ पे आप जो कि 60+ FPS पे आराम से इस वाले ग्राफिक कार्ड पे प्ले कर सकते हैं। अंदर प्राइस भी आपको जो कि ग्राफिक कार्ड 7890 रुपीज में अवेलेबल देखने को मिल जाएगा। इसकी भी लिंक हो चुकी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। अच्छे लेवल का यहाँ पे हो चुकी है परफॉर्मेंस वाला जो कि ग्राफिक कार्ड निकाल के देगा गाइस। अंदर कोई भी यहाँ पे हो चुकी है बॉटल का इशू भी इस वाले ग्राफिक कार्ड के साथ इस वाले प्रोसेसर पे आपको जो कि बिल्कुल भी नहीं होगा। तो बस बात करते हैं पावर सप्लाई के बारे में। तो यार आप जो कि है एंटी स्पोर्ट की तरफ से VS500L यहाँ पे जो कि पावर सप्लाई का यूज कर सकते हैं। नॉइज आपको जो कि 500 वॉट की यहाँ पे जो कि पावर सप्लाई देखने को मिल जाती है। कोई भी यहाँ पे जो कि सर्टिफिकेशन के साथ ये पावर सप्लाई देखने को नहीं मिलती। हालांकि यहाँ पे जो कि घबराने की बात नहीं है, आपके जो कि पीसी की वजह जो कि पावर सप्लाई आराम से हैंडल कर लेगी। 4 पिन केबल के साथ ये आपको जो कि पावर सप्लाई देखने को मिल जाती है। ओवरऑल एक डिसेंट सी क्वालिटी के साथ यहाँ पे उसकी पावर सप्लाई देखने को मिलती है गाइस। आपके पीसी को जो कि आराम से हैंडल कर लेगी, कोई भी यहाँ पे उसकी दिक्कत वाली बात नहीं होगी। प्राइस के रूम गाइस आपको जो कि पावर सप्लाई 2125 रुपीज में अवेलेबल देखने को मिल जाएगी। इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस, आप जो पावर सप्लाई को परचेज कर सकते हैं। तो आज बात करूँ कैमरे के बारे में। तो यार आप जो कि डीप कूल की तरफ से मैट्रिक्स 40 जो की है मिड टावर गेमिंग कैमरे का यहाँ पे आप जो यूज कर सकते हैं। नौ इस वाले कैमरे में आपको जो की है फ्रंट में यूनिक सा डिजाइन देखने को मिलता है गाइस, जिसमें कि आपको जो छोटे छोटे कटआउट्स देखने को मिलते हैं, जहाँ से यहाँ पे आपको जो की कैमरे में एयर फ्लो मेंटेन रहेगी। अंदर इस वाले कैबिनेट में यहाँ पे उसके 120 mm का एक नॉन RGB फैन प्री इंस्टॉल देखने को मिलता है। टेम्पर्ड ग्लास पीओसी वगैरह सब कुछ इस कैबिनेट में यहाँ पे उसके अवेलेबल देखने को मिलता है। 8X माइक्रो 8X मिनी 8X सारे जो कि मदरबोर्ड की जो कि कैबिनेट सपोर्ट करती है। अंदर इस वाले कैबिनेट में अगर आप चाहे तो यार फ्रंट में टॉप में आएंगे बॉटम में यहाँ पे आप जो कि है 120 mm के RGB फैंस में। तो यार यहाँ पे आप जो कि रेडिएटर वगैरह सब कुछ माउंट कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा यहाँ पे उसके स्पेशियस एंगल्स यूनिक डिजाइन के साथ उसकी आपको कैबिनेट देखने को मिलती है। अच्छा खासा यहाँ पे उसकी एयर फ्लो भी मेंटेन करके देखिए वाली कैबिनेट। अगर इस प्राइस के रूम आपको इस वाले कैबिनेट को आप जो कि 2990 रुपीज में आप जो कि अमेजोन से परचेज कर सकते हैं। इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस, आप देखें चुके इस कैबिनेट को परचेज कर सकते हैं। सो गाइस ये कुछ था हमारा पीसी बिल गाइस। अंदर सारे कंपोनेंट्स को इंक्लूड करते हुए यहाँ पे आपको जो कि पीसी 50,469 रुपीज में कम्प्लीटली बिल्ड हो जाता है। अगर जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया ये वाला जो कि पीसी फ्यूचर प्रूफ होने वाला है। तो यार अगर आपका यहाँ पे देखिए फ्यूचर में बजट बन रहा है तो यार यहाँ पे आप जो कि ग्राफिक कार्ड को अपग्रेड करके इस वाले पीसी पे बहुत ही तगड़ी लेवल की यहाँ पे जो कि परफॉर्मेंस जो कि निकाल सकते हैं। बिकॉज सर यहाँ पे हमने जो कि ऑलरेडी बहुत ही तगड़ा लेवल यहाँ पे जो कि है प्रोसेसर का यूज़ किया। तो यार यहाँ पे अगर आप जो कि एक अच्छा खासा पावरफुल यहाँ पे ग्राफिक कार्ड को इस वाले पीसी में यूज़ करते तो यार यहाँ पे आपको जो बहुत ही तगड़ी लेवल की परफॉर्मेंस निकाल के देगा ये वाला पीसी। आप जो कि इन फ्यूचर अगर आपका बजट बनता है तो यार यहाँ पे आप RTX 3060 3070 कोई भी यहाँ पे आप जो ग्राफिक कार्ड का यूज़ कर सकते हैं गाइस। यहाँ पे आपको जो बिल्कुल भी बॉटलनेक का इशू नहीं होगा। हमें सारे कंपोनेंट्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस, आप देखिए सारे कंपोनेंट्स को परचेज कर सकते हैं। होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करना, चैनल भी नहीं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके गाइस। इस वीडियो में इतना रखते हैं, मिलता है उसकी नेक्स्ट वीडियो। टेक केयर, बाय।